Disclaimer. This channel does not promote any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only. नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल क्रिएटिव हार्डवेयर एंड साइंटिस्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक 32 इंच का एलसीडी टीवी आया है। आप देख लीजिए यहाँ पे। और ये जो है अभी हमारा नो पावर है, लेकिन इसके अंदर पावर जो है मौजूद है, मतलब पावर ऑन नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे दबा के देखेंगे। ये कलर जो है ये ब्लू होना चाहिए, ठीक है, लेकिन ये नहीं हो रहा है। दबाया मैंने, आप लोगों ने देखा, ठीक है। उसके बाद हम रिमोट से भी ट्राई करते हैं, तो ये काम नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं, मैं इसको दबाऊंगा, दबाया, लेकिन कुछ भी इसमें असर नहीं पड़ा। तो सबसे पहले हम क्या क्या करेंगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो इसको खोलेंगे, ओके। तो पहले हम रिमोट को कंफर्म करेंगे, क्योंकि कभी कभी होता है पावर बटन खराब होने पर भी ऐसा हो सकता है, और रिमोट भी खराब है, या तो फिर रिमोट का बैटरी खराब हो जाता है। तो देखिए, हमने दूसरा कैमरा जो है ऑन कर लिया, क्योंकि ये जो रिकॉर्डिंग हो रहा है इसके अंदर आपको दिखेगा नहीं। एक सेकंड, देखिए इसके अंदर जो है ब्लिंक हो रहा है। तो मैं लाइट को बंद करके आप लोगों को दिखा देता हूं। लाइट को बंद किया, देखिए आप, लेकिन कहीं ना कहीं से इसमें लाइट आ रहा है। देखिए कुछ हलचल दिख रहा है आपको। मैं स्टॉप किया, अब फिर से करूंगा, देखिए। तो इसका मतलब क्या है, ये रिमोट हमारा खराब नहीं है। और अभी तो स्मार्ट जमाना है, तो देखिए टेस्टिंग में भी देरी लगा दी हमने। कोई बात नहीं, हम रिपेयर करेंगे इसको। तो स्मार्ट जमाना है, कोई भी बंदा मोबाइल से भी इसका जो है रिमोट डाउनलोड करके कर सकते हैं। तो चलिए हम पहले इसको खोलेंगे। तो मैं टीवी को पलट लेता हूँ और मॉडल नंबर भी आप लोगों को बता देता हूँ। तो मॉडल नंबर आप देख लीजिए, फिलिप्स का ये 32PFL 3938/V7A2। तो इसको खोलना होगा। ये पीछे जो कवर लगा हुआ है आप देख लीजिए, ये कवर जो है हम इसको खोलेंगे, और जितना भी स्क्रू है हम खोल के आपको दिखाते हैं। तो हम सभी स्क्रू को खोल देते हैं पहले। तो मैक्सिमम स्क्रू निकाल दिया, मतलब पूरा का पूरा ही निकाल दिया, ऐसा नहीं कि नहीं निकाला। और देखिए ये SMPS और इसका लॉजिक बोर्ड जो है दोनों कॉम्बाइंड है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इसको प्रोसेस कर लेता हूँ, उसके बाद फिर से लौटता हूँ। तो अब हम क्या करेंगे, इस बोर्ड में वोल्टेज वगैरह जो है चेक करेंगे, ठीक है, लॉजिक बोर्ड में, क्योंकि SMPS तो हमारा खराब नहीं है। और एक्चुअली मैं यहाँ पे जो लगा हुआ था प्लास्टिक, उसको खोलने की टाइम ले रहा था आप लोगों से। तो मैं इसको चलाता हूँ फिर से, और वोल्टेज जो है इसको चेक करता हूँ, ओके। तो ये हम कॉमन पे रखते हैं, 3.3, 1.8, 3.3, और अभी हमारा जो है बायस का चिप है, इसको भी चेक कर लेंगे। इसमें भी वोल्टेज हमारा जो है मिल रहा है, तो SPI चिप में भी मिल रहा है। इसका मतलब हमारा जो है हो सकता है सॉफ्टवेयर डेड, या तो फिर दूसरा कुछ इशू, मतलब कि डिस्प्ले में शॉर्टिंग वगैरह अगर होता है तो तब भी ऐसा इशू हो सकता है। तो क्या करेंगे, ये जो पत्ता है इसको खोल देंगे। तो एक बार ऑफ करेंगे,
ओके, तो पत्ता का खोल दिया। ओके, दूसरी जगह पे कनेक्शन लगाना है क्योंकि लाइट के साथ ये कनेक्शन है, हम दूसरी जगह शिफ्ट कर रहे हैं। तो अब हम देखेंगे फिर से ये चालू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ओके, तो चालू होने पर इधर जो है मतलब सामने वाला जो लाइट रेड दिखा रहा था वो ब्लू होगा। ठीक है, तो हम फिर से इसको पावर ऑन करते हैं और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए अभी भी रेड लाइट है और मैं रिमोट से इसको ऑन करने की कोशिश करूँगा। तो फिर से देखते हैं। नॉट वर्किंग। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको प्रोग्राम करने की कोशिश करेंगे। अगर प्रोग्राम करने के बाद भी नहीं हो रहा है तो हम दूसरा कुछ ट्राई करेंगे, लेकिन उससे भी पहले आपको फ्रीक्वेंसी वगैरह जो है चेक करना है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे ऑसिलोस्कोप का जो है ग्राउंडिंग हमने दे दी है और अभी आप लोगों को खाली दो फ्रीक्वेंसी चेक करना है। फर्स्ट यहाँ पे देखिएगा, इस कोने में आपका एक डायोड है जिसका नंबर है D501। इस कोने में मैं आप लोगों को दिखाता हूँ और चेक भी करूँगा। तो यहाँ पे अगर आप प्रोब टच करेंगे तो इसमें भी आपका फ्रीक्वेंसी दिखेगा। ठीक है, लेकिन वोल्टेज ठीक ठाक नहीं रखे इसीलिए थोड़ा सा गलत है। तो अभी मैं आप लोगों को दोबारा दिखाता हूँ। ठीक है, 450 किलोहर्ट्ज के करीब है और आपका और एक जगह जो है फ्रीक्वेंसी आपको देखना होगा। उसके लिए हमें वोल्टेज जो है थोड़ा सा कमाना होगा, मतलब कम करना होगा ऑसिलोस्कोप में। तो हम कम करके फिर से लौटते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये 24 मेगाहर्ट्ज का क्रिस्टल है और आप अगर इस पिन में टच करेंगे, ये देखिए यहाँ पे मैं टच कर रहा हूँ तो इस पे आपका फ्रीक्वेंसी दिखेगा साइन वेव की तरह। ठीक है, एग्जैक्टली रीड नहीं कर पा रहे। और दूसरा जो है ये मतलब रजिस्टर की ये यहाँ पे कैपेसिटर है, ये वाला जो है ये भी कैपेसिटर है, बीच में एक रजिस्टर है और ये भी एक कैपेसिटर है। तो इसमें भी हम लगाएंगे तो इसमें भी हमारा जो है फ्रीक्वेंसी दिखेगा और धीरे धीरे करके ये 24 तक जाएंगे, 24 मेगाहर्ट्ज तक। ठीक है, तो यहाँ पे जंग वगैरह लगा हुआ है इसीलिए पूरा मतलब वैल्यू नहीं आ रहा है, लेकिन आ रहा है। इसका मतलब जो है हमारा क्रिस्टल जो है ऑसिलेट कर रहा है। तो अभी इस कारण से नो पावर होने की चांसेस नहीं है। तो अभी हम सिंपली सॉफ्टवेयर करके देख सकते हैं। अगर नहीं हुआ तो हमें ये आईसी जो है मेन आईसी इसको बदलना होगा। ये भी हमारे पास है तो ये भी बदल के देख सकते हैं। और भी 2-4 चीजें होता है। ठीक है, तो पहले हम सॉफ्टवेयर करके देखेंगे क्योंकि पहले ही ये आईसी को बदल देंगे ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि खर्चा आएंगे इसमें ज्यादा। तो सॉफ्टवेयर करके पहले देखेंगे, अगर सॉफ्टवेयर से हो जाता है तो भाई ठीक है, अगर नहीं होता है तो तब जाके इसको बदलेंगे। लेकिन उसको बदलने से पहले दूसरा और कुछ ट्राई करेंगे। तो चलिए देखते हैं सॉफ्टवेयर करने से क्या होता है। अगर नहीं हो रहा है तो हम दूसरा तरीका जो है इसमें अप्लाई करने जाएंगे। तो सॉफ्टवेयर करने से पहले क्या करेंगे, देखिए ये प्रोग्रामर ले लिया हमने और ये हमारा कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड है और VGA केबल से डायरेक्टली इसमें कनेक्ट करेंगे। और अगर नहीं हो रहा है तो उसका जो बायोस का चिप है उसको खोल के करना होगा। तो VGA केबल को हमने अच्छे से लगा दिया इसमें और हो सकता है कभी कभी इसका कनेक्शन खराब हो जाता है VGA का, तो तब प्रोग्राम आपका नहीं हो पाएंगे और इसका जो है ये डिलीट भी नहीं हो पाएंगे इसका प्रोग्राम इसके अंदर का। ठीक है, तो लेकिन और एक चीज ध्यान में रखिएगा कि आपका पावर सप्लाई ऑन होना चाहिए और अगर पावर सप्लाई ऑन नहीं है तो आपका जो है ये बायोस रीड भी नहीं होगा और राइट भी नहीं होगा। तो अब देख लीजिए ये हमारा जो है कनेक्टेड है और यहाँ पे हमारा जो है सॉफ्टवेयर भी इसमें
ऑन हो चुका है। और वर्जन एक बार देख लीजिए 202000405। ओके, तो हम क्या करेंगे ना, इसमें ऑटो ISP पे क्लिक करेंगे और ये रीड हमारा ले लिया, मतलब टीवी हमारा सही है। और अगर इसमें भी फेल हो जाता है तो VJ केबल अगर सही है, VJ का कनेक्शन अगर सही है और इसका पावर सप्लाई में या तो फिर लॉजिक बोर्ड में खराबी है तो ये रीड भी नहीं लेगा, ये ध्यान में रखिएगा। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, नॉर्मली इसको रीड करेंगे। तो रीड होने देंगे, उसके बाद इसको सेव कर लेंगे। तो अब हमारा जो है रीड हो चुका है, तो ऑटो सेव आ चुका है यहाँ पे। तो अभी हम क्या करेंगे, डेमो करके लिख देंगे, डेमो P32 लिख देंगे। ठीक है, ये याद रहेगा, लेकिन हम इसको डेस्कटॉप में सेव करेंगे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको डिलीट करने की जरूरत नहीं है। अगर आप तो देखिए यहाँ पे हमारा जो है बहुत सारा टीवी का ड्राइवर है, आप देख सकते हैं। तो ये फार्मवेयर हम लगाएंगे, ये था हमारा A2 32V7 था, और भी इसके ऊपर कुछ नंबर लिखा हुआ था। तो हम A2 को कर देते हैं राइट, और काफ़ी टाइम लगेंगे इसमें क्योंकि हम VGA से राइट कर रहे हैं। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो चिप को खोल के भी ट्राई करके देख सकते हैं, लेकिन हाँ बहुत सेंसिटिव है, अगर आपने गलत किए उसके अंदर तो वो जो चिप उसके बाजू में है वो भी जल सकता है। तो बी केयरफुल, इसीलिए हम इससे करके दिखा रहे हैं, नहीं तो टाइम बचाने के लिए अगर करते तो आराम से उसमें से हो जाता। लेकिन हाँ एक पॉइंट इसमें और है, क्या है ना, हमें पता लग जाता है कि एक्चुअली में पहले ही पता लग जाता है कि बायस का इशू है या दूसरा कुछ है। तो चलिए इसको होने देते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा जो है ये अभी प्रोग्राम हमारा हो चुका है, वेरिफिकेशन भी सक्सेसफुल दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसको पावर ऑन करके देखेंगे। तो सॉरी फॉर दैट, कस्टमर इसमें बात कर लिया था। तो देखिए अभी हम इसको ऑन करने जाएंगे। तो रिमोट तो हमारे पास है, सबसे पहले हम VG केबल को आउट कर देते हैं। ओके, और इसको ऑन करके देखते हैं ये ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए लेकिन ये रेड लाइट जो है हमारा ऑफ हो चुका है, और अगर ऑन हो जाएंगे तो देखिए इसमें बैक लाइट भी आ चुका है, साउंड भी आ चुका है। तो अब हम इसका जो LVDS केबल है उसको हम लगा देंगे कनेक्टर में, और दोबारा इसको देखेंगे कि ग्राफिक्स वगैरह जो है आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और थोड़ा सा चेक करके इसको डिलीवर कर देंगे। ठीक है, तो चलिए फिर से इसको ऑफ करते हैं क्योंकि हमारा जो टीवी ये चालू हो चुका है। और अब हम इसको कवर वगैरह जो है लगा के देखेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार देखेंगे इसका ग्राफिक जो है आया है कि नहीं आया। ठीक है, तो चलिए इसको दोबारा ऑन करते हैं। और इसके बाद हम देखेंगे बैकलाइट आ चुका है, आप देख सकते हैं। देखिए आपको दिख रहा होगा ये हमारा जो है रेडी हो चुका है। ठीक है, तो अभी हम इसके अंदर ग्राफिक्स जो है उसको देखेंगे। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं, हम उल्टा करके देखेंगे। ठीक है, और अभी इसका मोड जो है इसको भी चेंज करना होगा, कौन सी मोड में है पता नहीं। ठीक है, तो अब हम मोड को चेंज कर देते हैं, सोर्स VJ कर देते हैं, हो चुका है। और मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ गाना वाना चला के। चल रहा है, आप देख सकते हैं। ठीक है,
मैं थोड़ा सा दूर से दिखा देता हूँ। गाना को पॉज कर दिया क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये हमारा जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। और सो गाइस, इस वीडियो को देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिए, और कमेंट्स तो नहीं करेंगे आप लोग, नहीं कर देंगे आप लोग क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे हैं। सो गाइस, लव यू ऑल, थैंक यू वेरी मच, जय हिंद, वंदे मातरम।